हेलो एवरीवन, वेलकम टू कंचन्स डायरी। आज हम लोग बनाएंगे अदरक का हलवा। इसमें हम लोग अदरक को छोटा छोटा काट के उसमें पानी डाल के उसका पेस्ट बना लेंगे। ठीक है। यहाँ पे से आप देख सकते हैं कि यहाँ पे छील के पेस्ट बन गया है। अच्छा सा फाइन पेस्ट नहीं, कोर्स पेस्ट भी चलेगा। ठीक है। फिर उसके बाद हम लोग एक कढ़ाई में सरसों का तेल ले लेंगे। ये यूजुअली गले के लिए और छींक आ रही हो, एलर्जी, सबके लिए बहुत फ़ायदा करता है। इसको खाने के बाद 1-2 घंटे तक पानी नहीं पीना है आपको। फिर इसमें पेस्ट हम लोगों ने डाल दिया सरसों के तेल में। तो गर्म होने के बाद आधा चम्मच हम लोग लेंगे काली मिर्च और स्वाद अनुसार जैगरी पाउडर। और अब जैगरी भी ले सकते हैं, जैगरी पाउडर इज़ मोर फाइन, मुझे ज़्यादा अच्छा लगता है। तो मैंने 2 बड़े चम्मच लिया है और फिर इसको अच्छे से हम लोग मिक्स करेंगे। इसका कलर चेंज हो जाएगा, लाइक इट विल बी इन डर्टी ब्राउन कलर। जिंजर में बहुत एंटीऑक्सीडेंट्स होते हैं और विटामिन होते हैं, इसलिए लोहे की कढ़ाई में से हम लोगों ने बनाया तो उसका कलर चेंज हो जाता है। और यहाँ पे आपका हलवा बनके तैयार है। इसको ठंडी में बहुत फ़ायदा करता है ये। इसको आप भी खाएं, अपने परिवार को भी खिलाएं। चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। ओके, थैंक यू, बाय।